अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फरीदा इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन देसी किचन। आज हम बताएंगे आपको नज़ला, खांसी और ज़ुकाम का नुस्खा। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अब हम आपको बताते हैं ये नुस्खा किस तरह से बनता है और कैसे इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, हमने ये 5 चीज़ें ली हैं, ये हम आपको बताएंगे किस किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है। ये नुस्खा उन लोगों के लिए है इनको खांसी, नज़ला और ज़ुकाम बहुत ज़्यादा रहता है, गले में खराश रहती है, बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, दवाई खाने के बाद भी वो ठीक नहीं होता, गले में और सीने में बलगम जमा हो जाता है और खांसी बहुत दिनों तक रहती है। किसी को सूखी खांसी होती है, किसी को बलगम वाली खांसी होती है और नज़ला नहीं जाता, नज़ला भी काफ़ी टाइम तक रहता है। तो ये उन लोगों के लिए है, इसे सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी और छोटे भी। ये 3 दिन में आपका नज़ला और खांसी ज़ुकाम जो है सब कुछ ठीक कर देगा। पहली खुराक से आपको फ़र्क नज़र आएगा इंशाल्लाह। आप इसको इस्तेमाल कीजिए और हमारी वीडियो को आखिर तक देखिए। हम आपको बताएंगे कि किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। और ये बच्चों को भी दिया जा सकता है ये नुस्खा। ये 10 साल से ऊपर के जो बच्चे हैं उनको दिया जा सकता है। अब आपको इसको बनाने का तरीका बताएंगे। देखिए, ये हल्दी है, ये हमारे गले के लिए बहुत ही फ़ायदे की होती है। हाँ, और ये है 2 लौंग और ये काली मिर्च है 4, एक बड़ी इलायची है और एक अदरक का टुकड़ा है, जिसे हमने धोकर बारीक काट लिया है, इससे अच्छी तरह पक जाएगा। और ये है गुड़, जो गुड़ लिया है हमने, ये काला गुड़ है, मतलब चॉकलेटी कलर का गुड़ है। इसी तरह का गुड़ लेना चाहिए, जो सफ़ेद कलर का गुड़ होता है वो ठीक नहीं होता, ये होता है असली गुड़, इसी कलर का हमें गुड़ लेना चाहिए। अब आपको बनाने का तरीका बताते हैं किस तरह से बनता है ये नुस्खा। देखिए, हमने एक बर्तन रख लिया है गैस पर। अब हमें इसमें 1 गिलास पानी डालना है। अब हमें इसमें जो सब चीज़ें, हमारी 5 चीज़ें हमारे पास, वो हमें इसमें डालनी है। सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं लौंग। ये गले के लिए बहुत फ़ायदा करती है और खांसी के लिए बहुत फ़ायदा करती है। और यह है काली मिर्च, ये भी दोनों सब चीज़ों के लिए फ़ायदा करती है। और यह है बड़ी इलायची, हमने नुस्खे तो पहले ही बताए हैं आपको। और यह है अदरक कटा हुआ, हमने नुस्खे पहले ही बताए हैं बहुत सारे आपको। और यह है हल्दी, हल्दी हमें ऐसी लेनी है, बाज़ार से पिसी हुई हल्दी नहीं लेनी, खुद गांठ की हल्दी घर पर लानी है और उसे तब पीस कर इस्तेमाल करना है। और ये गुड़, इसमें हमें डाल लेनी है ये सब चीज़ें और इसे कम से कम 5-7 मिनट इसे पकाना है ढककर, जब तक ये पानी आधा ना रह जाए तब तक हमें इसे पकाना है। हल्दी हमें घर की इस्तेमाल करनी है। अगर आपके पास गांठ वाली हल्दी नहीं मिल रही, कच्ची हल्दी है, तो आप कच्ची हल्दी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, छील कर और काट कर छेद कर उसमें डाल सकते हैं 1 चम्मच हल्दी। देखिए, इसे पकते हुए 7 मिनट हो चुके हैं, हल्की आंच पर पकाया है। इससे इन सब चीज़ों का अर्क इसमें निकल चुका है, इसमें यह अर्क निकल गया है, तभी ये नुस्खा तैयार हुआ है हमारा। तो ये नुस्खा इतना बढ़िया तैयार हुआ है कि आपको पहली खुराक से ही फ़र्क नज़र आएगा। इसको इस्तेमाल कीजिए आप। और पहले मैंने आपको नुस्खे जो बताए हैं बहुत ही बेहतरीन नुस्खे बताए हैं, सभी से फ़ायदा हुआ है लोगों को और इससे भी आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होने वाला है। देखिए, हमने अभी इसे गिलास में कर लिया है और इसे गरम गरम ही पीना है, चाय की तरह। जैसे चाय पीते हैं थोड़ा घूंट घूंट करके, इस तरह से इसको पीना है। एक बार ये हमने सुबह बना लिया, सुबह में पीना है, और एक बार इतना ही हमें शाम को बनाना है, शाम को पीना है। देखिए, इस तरह से पीना है हमें। और अगर हमें बच्चे को देना है, जैसे 10 साल से 12 साल के ऊपर के बच्चे को देना है, तो उसको ये 1 गिलास जो हमने तैयार किया है 1 बार का नुस्खा, इसको हमें 2 खुराक बना लेना है। एक सुबह में देना है और एक शाम में देना है, इस तरह से देना है इसको। तो ये सारी चीज़ें जो हैं नज़ला, खांसी और ज़ुकाम के लिए, खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदे की हैं। जैसे आपको कभी ऐसा लगता है कि हमारा गला छिल गया है, ख़राश हो रही है, गले में जो नज़ले की शुरुआत होती है, आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है शुरू दिन, तो ये उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। आप पहले बार में इसको इस्तेमाल कीजिए, पहली बार में ही आपको फ़ायदा करेगा। और थोड़ा आप परहेज़ करिए इसके साथ, परहेज़ तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि परहेज़ करेंगे तभी आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि आप फ्रीज़ का पानी ना पिएं इसके साथ में, और थोड़ा खट्टी चीज़ों का परहेज़ करें, चावल ना खाएं, तो 3 दिन में आपका नज़ला, खांसी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इसको इस्तेमाल कीजिए।
ये सभी चीज़ें बहुत ही बेहतरीन है नज़ले के लिए। और हमारे पहले नुस्खे जो हैं वो भी लोग देख रहे हैं, उनसे फ़ायदा उठा रहे हैं, और ये भी इंशाल्लाह आप सब लोगों को फ़ायदा करेगा। इतने अब हमें ये जो नुस्खा है ये इस्तेमाल करने के बाद बताइए कि हमारा नुस्खा आपको कैसा लगा है, कमेंट करके बताइए। और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इतने अपना और अपने लोग घर वालों का, अपने माँ बाप का, सबका ख्याल रखें, सबको खुश रखें, आपस में प्यार से रहें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे कुछ अलग सा नुस्खा लेकर। अल्लाह हाफिज़।